बना वीडियो। अरे इधर हाथी में बोला हाथ में चला गया। ये बोले ले बाबू ले। लगा रहे रोहन। बस संभल के रहना। ये बोला किसका था यहाँ वाला? फालतू बात कर रहा है, देख के फोड़ो। लगाया हम लोगों ने नहीं था अंकल जी को। उड़ेगी उड़ेगी अंकल जी। क्या उड़ता है भैया, बिल्कुल उड़ गया ऊपर तक। ये तो कुत्ते लगा तो मैनॉल उड़ जाएगा। भैया एक बुझ गया ये उड़ा। ये तो नीचे रह गया। मिल गया अगरबत्ती। माचिस कहाँ गई? माचिस लीजिए चाचा जी। रुक जा अर्जुन भैया वो इससे बहुत पीली हो रहा है। नलकी बम है और पता नहीं कैसे बम बनाया है हम लोगों ने। बना मिला के बना दिया है। वो देखो टोको नहीं उसको समझा रहे हैं। दीदी आ जाए पीछे। इतना डर लगता है। इधर आओ। ना चलाइए, बैठिए। एक और एक। अब आप तो हुआ। बस ये देखना इधर ना गिरे, ठीक है? वैसे खेलिए देखो तो
जग गई ऊपर। चाचा जी हमें ये जला मोमबत्ती तो दो भैया। माची लो। माची छोड़ो तो पता है। ये रखें। चलो अंदर। कान के कान। आजा। बाबू कहाँ है? ये बाबू है। बाबू ये है। ऐसे रखे भी ऑक्सीजन बना रहा है अंदर। ये लगाने में अगर ऑक्सीजन नहीं हुआ तो बोलेगा। दरवाजा जो है बिना कुछ छीने फूट जाए फूटे डब्बा जल गया। डब्बा ढल जल गया। हटो इसमें बम डाल दे हम डाल दे भैया। अब ये डब्बे तो चुटथुरे उड़ जाएंगे इसके। लगे सही से नहीं जला। हाँ जला गया। भागो। ऐसे यहाँ तक नहीं आएगा। बनाएगी ना बना बना। ऑक्सीजन तो जा रही है इसमें। ये तो यहीं आ गया। डब्बा कहाँ गया? डब्बा गायब हो गया। अस्थियाँ नहीं दिख रही इसकी तो। ये रहा कुछ अवशेष यहाँ रहे। ये रखा। गरम है भैया। बाबू मेरा प्लास्टिक का डब्बा का देखिए क्या हो बाबू गया। मेरा पटाखा देख रहा है। हाँ ऐसे ऐसे लो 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 अरे इधर लो। ला अगरबत्ती लाना। ढक जाएगा ये तो। पूरा ढक जाएगा ये तो। अरे कोई दिक्कत नहीं। चलो चलो। देखना देखना। कब फटे कुछ अंदाजा नहीं लगा सकते। फटेगा तो आग लगेगी। देख के। ओ गजब। उड़ा दो इसके भी चित्रे कर दो। गरम हो गया। अरे रुक जाओ। हाँ ये ठीक है। यहाँ से आग लगाए। यहाँ से आग लगाए। ये कागज नीचे तो नहीं आ रहा देख लो। तो कागज है, जल्दी पकड़ ले आग पता नहीं। 4 5 6 7 आइए आओ आ जाओ। डब्बा नहीं फटा लेकिन इधर ये नहीं डब्बे फटा। का वीडियो ना डब्बे का। डब्बा ये है जो दम। तो मैनुअल में लगी है मेरे को। कौन सा है? हाँ ये वाला। ये उसको थोड़ा गहराई में रखी है मैनुअल में। ईंटा टूट गया। ईंटा टूट गया। ईंटा टूट गया इसे। हीटर दो हो गए। और डब्बे के ऊपर की निकल गया ऊपर से। लेकिन डब्बा तो चेता है। डब्बा देख गरम है। इतना नहीं गरम है अभी। और अगर आप जल गया तो पक्का शायद फट एक जाए। अगरबत्ती ऐसे इधर रोशनी दिखा। दिखा दिखा। आइए
ईटा देखे कितना ऊपर उछलेगा। ईंटा का ऊपर डब्बा फट जाएगा। अरे वाह, हो गया। ईंटा उछाल दी इसे। देखो 5 फुट उछाल दिया उसने। ईंटा उछाल दी। डब्बा भी दमदार सजा निकला। लेगा वहाँ, सजा लेगा ईंटा। मजा आएगा। सजा ईंटा देखती है कितना जाता आएगा। हमको लाएंगे भाई। रुक जाना, एक मिनट पीछे, एक मिनट और पीछे जाओ, पीछे ज्यादा पीछे जाओ। रोके रोके रोके, अरे रोके यार, पीछे करो यार। बोलते जा रहे तुम, बढ़ाए जा रहे हो यार। अबे यार सन्नाटा तो लगा दिया, हमें करो तुम आ जाओगे। हो गया हो गया। हाँ हाँ बिल्कुल। भैया उधर देखो इतनी दम नहीं बोलेगा। सही से वो नहीं बोलेगा ना। नहीं हुआ। बंद कर दो। बस दूर जाके बोल जा, मंजूर है इधर ना बोल। एक बार बोलता दोबारा नहीं बोलता। प्राइमर का डब्बा है। प्राइमर का इसके डब्बा भी दो अंदर कर दे। काला काला हो गया, ऐसा लगा कोयला वाला डब्बा हो गया। दो अच्छे हो। एक और दी। आइए भैया, बस कीजिए बस कीजिए बस कीजिए। हट नहीं रहा ये। इतना नहीं आवाज। क्या हटा? कागज भी डाल देते हैं। अरे जल जाएगा 2 मिनट में। हाँ इधर है ना। पीछे रुक। अच्छा रुक जा, आ रहा है बस, एक देख ले। मोमबत्ती डाल दी क्या इसमें? मोमबत्ती छुरी ऐसा डाल दे। ईंटा रख दे। भी भी अंदर आ जाते हैं, किसी को उठा सकते हैं। भैया रोक के किनारे से निकल जाओ। सीखो ही सीखो भाई। काफी अंदर नहीं हो गई अभी। अरे ठीक ठीक हो जाएगा। ये चलो भैया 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 भैया। हाँ मुझे भी यही लगा था। अंदर हो गया ना, इसीलिए अब तो ना जलेगा। बस है, क्या निशाना है, एक ही हम बटा है। तीनों को एक साथ लगा। उसके अंदर घुस गया। अब एक ही है, आग लगा दो उसके अंदर। लिटा के अंदर से लगा दो। क्या है क्या ये? टाइट टाइट होना ही है। हाँ ना, मुझे लगा चटाई पूरी बड़ी बड़ी वाली ले आए। हाँ, तो इतनी आधी लगा कर ठीक है। भारी है ना भैया।
एक और था